पहले प्रेशर कुकर में आधा किलो चिकन डालें। इसमें 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालें। नमक डालें। इसमें 1 और आधा ग्लास पानी डालें। इसे अच्छी तरह मिक्स करें। कुकर का ढक्कन लगा दीजिए। प्रेशर कुकर को हाई फ्लेम पर 3 सीटी आने दीजिए। जब चिकन बॉईल हो जाए तो उसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने दें। चिकन को इस तरह श्रेड करके रखें। कढ़ाई में 1 टेबलस्पून तेल डालें। 1 टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन डालें। 1 हरी मिर्ची बारीक चॉप करके डालें। 1 टीस्पून अदरक ग्रेट किया हुआ डालें। इसे अच्छी तरह मिक्स करें। इसे 15 से 20 सेकंड पकाएं। अब इसमें हरी प्याज बारीक चॉप करके डालें। अब इसमें श्रेड की हुई चिकन डालें। चुटकी भर काली मिर्ची पाउडर डालें और मिक्स करें। इसमें 1 टेबलस्पून हॉट चिली सॉस डालें। 1 टेबलस्पून सोया सॉस डालें। इसे अच्छी तरह मिक्स करें। चिकन स्टॉक डालें। नमक डालें। एक बोल में 1 टीस्पून कॉर्नफ्लावर लें। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स करें। तो ये कॉर्नफ्लावर स्लरी तैयार है। कॉर्नफ्लावर का पेस्ट सूप में डालें और मिक्स करें। एक बोल में अंडे की सफ़ेदी लीजिए, उसे अच्छी तरह फेंट लीजिए। लो फ्लेम पर अंडे की सफ़ेदी मिक्स करें। इसमें बारीक कटी हुई प्याज की पत्ती डालें। ये सूप तैयार है। तो ये हॉट एंड सावर चिकन सूप तैयार है। ये सर्दी ज़ुकाम में बहुत फ़ायदेमंद सूप है।